Vivo V9 presents The News Hour at 9, driven by Hyundai, co-powered by Cisco, light years ahead. Gentlemen, a story no one will dare to tell you, a sickening case of reverse bigotry coming up on the News Hour tonight. But before we hit the Times Now super news break, first up, the headlines this Wednesday evening. Residents of Hathras nervous after provocation from an unidentified source. Times Now exposes the bigotry against Hindus. Stone pelters target a bus carrying 50 children in Shopian. Two grievously injured. Opposition hasn't questioned amnesty to pelters. Hours after row over Jinnah's picture at AMU, the portrait goes missing. Violent clashes between student groups ensue. Now is trying to fan emotions and create disharmony between communities. Despite rejection by the centre over renaming college, Vande Mataram added to Dayal Singh College's name, Ally Akali Dal opposes the move. You're watching The News Hour at 9. Ladies and gentlemen, there's an attempt to terrorize Hindus in communally sensitive Hathras in Uttar Pradesh. Sickening anti-Hindu abuses appearing overnight on the locality walls have unnerved Hindus in this Muslim-dominated area. As the source of provocation remains unidentified, there seems to be a diabolical pattern across the country to create an atmosphere of fear and unrest. And that brings me to my case tonight. From exodus of Hindu families in Kairana to Shamli, where Hindus were first forced to leave by communal elements, down south in India's Silicon Valley, an RSS worker was murdered for his religious affiliation. Similar scenes were witnessed in Mamata land of West Bengal, not many moons ago in 2017 in Bashirhat, and just a month ago in Asunsol. Hindu families had shifted to makeshift camps post-clashes. Which throws us at this legitimate question we are asking tonight. Is a communal trap being laid to ensnare the BJP? Before I begin the explosive debate on this big issue, let's take a look at this report of what happened in Hathras. There's panic among locals in the communally sensitive area of Hathras in Uttar Pradesh. The reason? Recent sightings of the walls of hate in this communal tinderbox. The majority community here is at the receiving end and unnerved. सुबह यानी आया था तो बताया था जातिवाद लिखा होता था गंदी गंदी बातें लिखी हुई थी और पाकिस्तान के लिखा था जिंदाबाद तो सुबह फिर मैंने यानी कि फोन किया था तो सब यानी कि फोर्स आई थी और मीडिया वाले अब्दू आए थे ये सब हुआ था सुबह उठ के देखा किया वाला फूटा मेला और सामने की दुकान पे भी ईंट पत्थर पड़े पत्थर जैसे दुकान है चौतरा पे ईंट और गिट्टी और बल्ला फूटा मिला था और मतलब ये लिखा भी गया ऊपर से तोड़फोड़ भी हुई हां कुछ सालों से हो रहा है क्यों ये कोई शरारत है या कुछ मतलब वही है बलवा कराने के चक्कर में क्योंकि मोदी योगी जी कुछ कर नहीं रहे ये चाह रहे हैं कि गोधरा बने यहां पे यूपी में भी और क्या है There are some miscreants from the particular community of Muslim who came here and wrote some vulgar abuses on their wall. You can see these particular statements that were written on the wall have been now washed off by the police who came here after a complaint was registered. But who's laying this communal trap? A person
वो कैन बी एनीबॉडी जिसने कि वो बात की है, उसको आइडेंटिफाई किया जाएगा, हमारी इंक्वायरी कमेटी उस पर लगी है। After Karnataka, Kerala and Bengal, this comes as a fresh attempt to stoke communal unrest in Uttar Pradesh. This isn't the first time that Hindus are being singled out by design. But the big question remains, is the wall of hate part of a diabolical trap to provoke a backlash and then pin the blame on the NDA? Bureau Report, Times Now. Joining me on the debate versus first, Shrikant Sharma, Power Minister of Uttar Pradesh, representing the Yogi Adityanath government here on the News Hour tonight, taking on Professor Dinesh Vashne of the CPI. And the question I ask on this debate, the wall of hate, I ask Mr. Dinesh Vashne first. Mr. Dinesh Vashne, the graffiti on the wall, if this was in any minority area, if this hate words had come up in a minority area, there would have been all political parties who would have descended onto that area and blamed the BJP. Is provocation of Hindus something that's acceptable to all political parties? We haven't heard a whimper from the left, from the Samajwadi Party, from the BSP, from the Congress. Not a whimper, Mr. Dinesh Vashne. Why? Look, Navika, as far as Communist Party of India or left parties are concerned, we are against all type of communalism. It is our clear stand. All brands of communalism, A, B, C, D, X, Y, Z. And everybody knows that in UP, who is fanning the communal rights? Whether it is Kasganj or Hathras or anywhere. We don't support these type of wall writings anywhere, either in UP or in the country. But everybody knows that who is responsible and who are always involved in the communal rights and how do they create the communal frenzy. This is a way to create the communal frenzy. It is not a question of minority community locality or a majority community locality. It's a question of are your policies, are your leaders are speaking for communal harmony okay. or are speaking very against good. The communal harmony. Very good. In this also blame the BJP. Obviously, BJP is famous for conduit operations. Dinesh Vashne ji ka seedha prahar aapke upar hai. Wo keh rahe hai, ye jo Hindu ke khilaaf likha gaya, ye communal frenzy jo hai, ye bhi BJP create karti hai. Hinduon ke khilaaf likha jaye, to bhi BJP ki galti. देखिए नाविका जी, एक बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेसी आज इस मुल्क में इस देश के खिलाफ, उत्तर प्रदेश के खिलाफ, और जो कॉन्स्पिरेटर है वो कांग्रेस पार्टी है, और उस कॉन्स्पिरेसी का जो हिस्सा है वो वामपंथी कॉन्स्पिरेसी का हिस्सा है, समाजवादी पार्टी कॉन्स्पिरेसी का हिस्सा है, बहुजन समाजवादी पार्टी कॉन्स्पिरेसी का हिस्सा है। ये वो सब लोग हैं जो कॉन्स्पिरेसी का पार्ट हैं, जिन्होंने सोनिया गांधी जी के नेतृत्व में जिन्होंने 10 साल देश को लूटा, ये सब कॉन्स्पिरेटर हैं और ये नहीं चाहते कि देश की तरक्की हो, ये देश आगे बढ़े। उत्तर प्रदेश शांति प्रिय प्रदेश है और यहाँ पर जिस गति से नरेंद्र भाई मोदी जी के आशीर्वाद से, योगी आदित्यनाथ जी जिस तरह से इस 15 साल का यहाँ जो कुशासन था इसको समाप्त करके एक सुशासन यहाँ पर हम लाने का प्रयास कर रहे हैं, भाईचारे का लाने का यहाँ प्रयास कर रहे हैं, गरीब आदमी तक सरकार की योजनाओं को पहुँचाने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन ये सपा बसपा कांग्रेस एक कॉकटेल है, ये पॉइजन है और इस उत्तर प्रदेश में जहर फैलाने का ये लोग काम कर रहे हैं, क्योंकि इनका मोटिव सत्ता प्राप्ति के लिए, क्योंकि कांग्रेस का इतिहास रहा है, कांग्रेस ने सत्ता हथियाने के लिए इस देश के दो टुकड़े किए और राहुल गांधी आज वही सब काम कर रहे हैं जो राहुल के पूर्वजों ने किया। आज मां भारती को गाली देने वाले, देश के टुकड़े करने वाले जो लोग हैं उनका समर्थन करने राहुल गांधी जेल में जाते हैं। सुन लीजिए, पहले मुसलमान वो बनाते हैं तो मैं सुन लीजिए, मैंने आपको इंटरप्ट नहीं किया, सारे काम आप करते हैं, मैंने आपको इंटरप्ट नहीं किया, सुन लीजिए पहले। कांग्रेस पार्टी ने इस देश के हिंदुओं को बदनाम करने के लिए हैदराबाद में जो ब्लास्ट हुआ था उसमें हिंदुओं को फंसाने के लिए झूठे मुकदमे कांग्रेस ने दायर किए और असीमानंद जैसे लोगों को गिरफ्तार किया। वही कांग्रेस पार्टी है जिसने विदेश में जाकर कहा कि हिंदू देश के नागरिक नहीं है क्या? हिंदू देश के नागरिक नहीं है क्या? हिंदू आतंकवाद के नागरिक नहीं है क्या?
उत्तर प्रदेश सरकार का अगर एक मंत्री सिर्फ इन न्यूनतम की बात करेगा आपको तो अफसोस की बात है। आप सुन लीजिए, सरकार है वो किसी एक जाति विशेष नहीं करते हैं, धर्म विशेष की सरकार नहीं है, वामपंथी सबकी सरकार पसंद नहीं करते हैं। ये सोचना चाहिए सफाया पश्चिम बंगाल से हो गया, मंत्री है आपका सफाया में उन्होंने कितने रोजगार पैदा कर दिए, कितने नए उद्योग लिए हैं, कितने नए कॉलेज खोल दिए, कितने नए स्कूल खोल दिए सरकारी, ये बताए वो क्या शांति प्रिय जी। वैसे तो आपने कहा कि ये प्रोफेसर साहब हैं, लेकिन इनको टीवी डिस्कशन के मैनर्स तक नहीं पता है तो क्या के प्रोफेसर हैं। जवाब देने दीजिए, प्रोफेसर साहब सुन लीजिए, कड़वा सच बहुत जी। श्रीकांत शर्मा जी जवाब दीजिए। नाविका जी कॉन्स्पिरेसी के तहत उत्तर प्रदेश के वातावरण को दूषित किया जा रहा है, उत्तर प्रदेश में जहर फैलाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि कांग्रेस सपा बसपा केवल जहर की खेती करना जानते हैं, इनको देश का और उत्तर प्रदेश का विकास पसंद नहीं है, और इसीलिए कम्युनल टेंशन कैसे की जाए। ये जो वामपंथी आपके स्टूडियो में बैठे हैं, इनका घिनौना कृत्य आप BHU में देख चुके हैं। BHU को 23 सितंबर को BHU में आग लगाने की इन लोगों ने कोशिश की थी, बाहर से लोगों को बुलाया था और BHU को जलाने के लोगों ने कोशिश की थी, उसमें ये एक्सपोज हुए। कितने उदाहरण में आपको दो वामपंथी कांग्रेस और सपा बसपा के ये जहर की पोटली है, जहर की पोटली, और ये पूरे देश में जहर फैलाना चाहते हैं, क्योंकि ये विदेशियों के सारे पर देश को बांटना चाहते हैं। इनके तार कहीं ना कहीं विदेशों से जुड़े हुए हैं, ये इस देश की तरक्की को पसंद नहीं करना चाहते, ये नहीं चाहते कि नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश आगे बढ़े, ये नहीं चाहते गरीब का कल्याण हो, ये नहीं चाहते गांव के लोगों का विकास हो, ये लोग नहीं चाहते कि गांव के नौजवानों को रोजगार मिले, ये नहीं चाहते कि मां भारती का डंका पूरे विश्व में बजे, क्योंकि ये चापलूस लोग हैं, ये चाटुकार लोग हैं। इन्होंने केवल विदेशों से चंदा लिया और अपने घरों को भरने का काम किया और मां भारती को बेचने का इन लोगों ने काम किया। इनके चेहरे से हमने पर्दा हटाया। मैं आपसे सवाल पूछती हूं, दिनेश वासनी जी, आप विकास की बात कर रहे हैं, विकास की बात श्रीकांत शर्मा भी कर सकते हैं, लेकिन ये हाथरस के दीवार पे, ये वॉल ऑफ हेट पे जो लिखा गया है, ये क्या जबरदस्ती प्रोवोकेशन के लिए लिखा गया है? बिल्कुल लिखवाते हैं, हाँ। मैं बता रहा हूं, ये पहले लिखवाते हैं, फिर ये मार दिया, ये इनको ट्रेंड है आजादी से लेकर, आप कह रहे हैं ये बीजेपी ने लिखवाया, ये कर सकते हैं, ये कर सकते हैं, राइट रिएक्शन ये कर सकता है, बीजेपी के वालों ने लिखवाया, क्योंकि ये देश की जनता का, उत्तर प्रदेश की जनता का ध्यान हटाना चाहते हैं मुश्किल समस्याओं से, बेईमान लोग हैं, इन्होंने पश्चिम बंगाल को जलाने का काम किया, इन्होंने केरल को जलाने का काम किया, इन्होंने BHU को जलाने का काम किया, इन्होंने विश्वविद्यालय में जहर घोलने का काम किया। ये वो लोग हैं जिनको इस देश की तरक्की पसंद नहीं है। आज इस देश के अंदर एक ऐसा प्रधानमंत्री है जिसने मां भारती का शीश जो है, मां भारती का सिर दुनिया के सामने उठाने का काम किया है, आज गर्व के साथ कहते हैं दुनिया के अंदर कि हम भारतीय हैं। ये लोग ये सब विदेशी एजेंट हैं, ये नहीं चाहते कि देश का विकास हो, और इसीलिए देश के अंदर जहर कैसे फैला जाए और उसका नेतृत्व अगर कोई कर रहा है तो कांग्रेस पार्टी कर रही है। ये तो कांग्रेस के चाटुकार हैं, इनकी औकात नहीं कि कुछ कर सके। कांग्रेस इस षड्यंत्र का नेतृत्व कर रही है, ये तो चाटुकार नंबर वन वामपंथी, चाटुकार नंबर टू ममता बनर्जी, चाटुकार नंबर थ्री मायावती जी, चाटुकार नंबर फोर अखिलेश यादव जी, ये सब चाटुकार हैं, और चाटुकार पांच जो दिल्ली में बैठा है अरविंद केजरीवाल, ये सब कांग्रेस के चाटुकार हैं, ये नहीं चाहते कि इस देश की तरक्की हो, और इसीलिए लगातार जहां नरेंद्र भाई मोदी इस देश से गरीबी को समाप्त करना चाहते हैं, भ्रष्टाचार को समाप्त करना चाहते हैं, ये बेईमान लोग नरेंद्र भाई मोदी को हटाना चाहते हैं, लेकिन 125 करोड़ जनता आज नरेंद्र भाई मोदी के साथ खड़ी हुई है। ये नरेंद्र भाई मोदी का इस देश का बाल बांका नहीं कर सकते, इनको 2019 के चुनाव में मुंह की खानी पड़ेगी और ऐसा चेहरा बना देंगे कि ये मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। जनता विकास चाहती है, जनता बिजली चाहती है, पानी चाहती है, शिक्षा चाहती है, स्वास्थ्य चाहती है, और ये बेईमान लोग मानेंगे कि बशीरहाट में, आप मानेंगे कि कर्नाटका में, आप मानेंगे रुद्रेश की मर्डर में PFI के जो लोग हैं वो पकड़े गए, NIA का चार्जशीट ये कहता है, आप मानेंगे केरला में RSS और BJP के 65 ऐसे वर्कर मारे गए पिछले 10 सालों में 12 सालों में, जो मारे गए लेफ्ट के हाथों, ये
लिस्टेड है, ये प्रूव्ड है एनआईए के मर्डर में आरएसएस एक्टिविस्ट पकड़ा गया, और वहां केरल में भी जो लाइफ इंप्रिजनमेंट 6 लोगों को गए, 6 के 6 लोग आरएसएस हैं। हम किसी भी वायलेंस के सपोर्टर नहीं है, ये ईमानदारी से राजनीति कर रहे हैं। इनसे हमने इनसे कहा टेबल पे बेईमान लोगों शर्म करो, टेबल पे ये बैठने को तैयार नहीं होते केरल में, इनको सिर्फ अरे बेईमान लोगों शर्म करो, झूठ मत बोलो। टू चेंज द नैरेटिव सो द पीपल डू नॉट कम टू द अरे केरल में कॉन्स्पिरेसी के तहत आरएसएस के लोगों को मरवाने का काम कर रहे हो। That is why इन्होंने हम जोड़ने का काम करते हैं, तोड़े और मरवाने का काम करते हैं, कब्रिस्तान की बात ये करते हैं। इनका एक मंत्री यूपी में जाता है वो कुछ नाविका जी, नाविका जी इनसे ये पूछो, मैं नाम नहीं लेना चाहता, पूछो कि इस देश के हिंदुओं का कब तक अपमान करोगे। निरंजन ज्योति केरल में सरेआम इन्होंने गौ माता का श्रृंगार इन्होंने किया केरल में सरेआम। मुस्लिमों को आप डराते हो, ईसाइयों को आप डराते हो, गाय के मीट का ऐसे वितरण कर रहे थे जैसे घर में शादी हो। बेईमानों को शर्म नहीं आई इस देश के हिंदुओं को अपमानित करने के लिए? श्रीकांत शर्मा जी, सारी पॉलिटिकल पार्टी चाहती हैं कि आप बाकी सब कम्युनिटीज का ध्यान रखें, आप दलितों का ध्यान रखें, आप मुसलमानों का ध्यान रखें, आप शोषित पीड़ित सबका ध्यान रखें, लेकिन अगर आप हिंदुओं की बात करेंगे तो आप पर उंगलियां उठेंगी, इस तरह की मानसिकता को आप क्या कहेंगे? अरे हम तो हिंदुत्व, नाविका जी हम तो सबकी बात कर रहे हैं। आज आप 4 साल में मोदी जी का आप सरकार का इतिहास देख लीजिए, हमारा 1 साल का उत्तर प्रदेश का इतिहास देख लीजिए, आज भी सरकार में पहुंचाने का काम कर रहे हैं। डाटा पे आज जो एलपीजी के गैस के चूल्हे हैं वो सबके घरों में जा रहे हैं। आप प्लीज डाटा पे, हमारे यहाँ कोई भेदभाव नहीं है। अरे हिंदुत्व वे ऑफ लाइफ है, हिंदुत्व कोई धर्म नहीं है, हिंदुत्व वे ऑफ लाइफ है, हमारा कल्चर है। और कल्चर में हम सबको स्वीकार करते हैं, सबका सम्मान करते हैं, हम अपमान किसी का नहीं करते हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने जाति के नाम पर धर्म के नाम पर पहले देश को बांटा, उस पे प्रदेशों को बांट रहे हैं। मैं आप बुलाते तो आ भी जाता, ऐसी बात नहीं थी, मैं मना नहीं करता हूँ। दूसी बात मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि आपके और जो मनुस्मृति को पहले गरीब के कल्याण के लिए काम कर रहे हैं, गरीब कोई भी क्यों ना हो, चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, गरीब गरीब है और गरीब का कल्याण करना हमारी सरकार की प्राथमिकता है। वो ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र को बांटती है, आप कौन से हिंदुत्व की बात करते हो, कौन मनुस्मृति की हम निंदा करते हैं, बोलो आप। कैराना में जब हिंदू फैमिलीज जो है निकल के वहां से बाहर चली जाती हैं, आसनसोल से हिंदू फैमिलीज निकल के चली जाती हैं, तब कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं जाती? बिल्कुल नहीं, हम साफ कहते हैं कि कहने से कुछ नहीं होता। आप राहुल गांधी अखलाक के घर पहुंच सकते हैं तो राहुल गांधी आसनसोल क्यों नहीं पहुंच सकते? पर सबसे ज्यादा भय का आतंक अगर इस देश में कोई फैलाता है तो आजादी के आंदोलन से लेके अब तक आरएसएस, इनके समर्थित संगठन सब जानते हैं, कौन नहीं जानता इस बात को, हमेशा यही पकड़े जाते हैं। श्रीकांत शर्मा जी, अरे सवाल आप पर वंस अगेन टैग है कि ये कम्युनल ग्रैफिटी जो थी, ये कम्युनल ग्रैफिटी आपने लिखवाई, कम्युनल एजेंडा आपका है, आप देश को कैसे कन्विंस करेंगे? नाविका जी मैंने कहा, नाविका जी एक जहर की पोटली है, जिसका जहर की पोटली का हिस्सा कांग्रेस है, वामपंथी है, सपा और बसपा है। ये लोग सत्ता प्राप्त करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, किसी भी स्तर तक जा सकते हैं। अभी तो 2019 के चुनाव का बिगुल बजा, अभी तो देखिए कुछ भी षड्यंत्र करेंगे, लेकिन उत्तर प्रदेश में अगर ये कॉन्स्पिरेसी करेंगे तो इनको सलाखों के पीछे ठूसने का काम अगर कोई करेगा तो योगी सरकार करेगी। इनकी कॉन्स्पिरेसी उत्तर प्रदेश में नहीं चलने वाली है। The debate is only just heating up. Thanking श्रीकांत शर्मा जी, आप हमारे शो पर आए। जो आंदोलन होता है, बीएसपी का एक एक्स एमएलए सुन लीजिए, बीएसपी का एक्स एमएलए मेरठ की मेयर का पति सरेआम दंगा भड़काने का काम करता है, उसको आप तलवार भेंट करते हो आगरा में जाके। ओके, आई एम ओपनिंग अप द डिबेट। श्रीकांत शर्मा जी, आप हमारे साथ वर्सेस पर आए, आप हमारे साथ वर्सेस पर आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। You're watching the News Hour at 9. Debate number 1 on Times Now. Super Prime Time. Continuing with the debate,
Wall of Hate. Joining me this evening, Nalin Kohli, National Spokesperson of the BJP, Professor Rakesh Sinha of the RSS. Dr. Dinesh Vashne continues to be with us. Ilyas Sharafuddin, Islamic scholar. Asim Bakar, National Spokesperson of the AIMIM. And Devashish Jararia, BSP supporter. First, let's go to a segment called The Standpoint, where Nalin Kohli takes on Asim Bakar. Asim Bakar, हिंदुओं के बारे में अगर कोई बात करे तो वो कम्युनल हो जाता है, और अगर यही शब्द जो लिखे गए हैं हाथरस की दीवार पर, ये अगर किसी मुसलमान बस्ती में लिखे हुए होते तो आपने कह दिया होता कि बस माइनॉरिटी के खिलाफ है, ये उत्तर प्रदेश है, ये योगी आदित्यनाथ का उत्तर प्रदेश है और यही बीजेपी का एजेंडा है। आप तो बड़ी पत्रकार हैं और माशाल्लाह से अकल सलीम भी बहुत है आपके पास, और मेरा नज़रिया ये है कि आप बाकी लोगों से ज़्यादा समझती भी हैं, तो आपको तो ऐसी बात नहीं करना चाहिए। आप तो मीडिया में हैं, टाइम्स नाउ जैसा चैनल चला रही हैं, आपको पता होना चाहिए कि क्या खेल चल रहा है। आप अपने जो आपका सोशल मीडिया सेल है उससे बोलिए कि सैयद आसिम वकार की फेसबुक प्रोफाइल खोलें, उसमें देखिए, अभी मैंने आज एक वीडियो शेयर किया है, वो वीडियो सुन लीजिएगा तो आपकी भी आंखें खुल जाएंगी, और अगर चैनल पे चला दीजिएगा तो पूरे देश की आंखें खुल जाएंगी। ये जो कुछ भी लिखा गया है, जो कुछ भी है, ये मैं अपनी अकल से कह रहा हूँ कि सब का सब एक सोची समझी साजिश है, प्लान है आरएसएस का, बीजेपी का और उनके लोगों का। इनके पास ना तो विकास है, ना नौकरी है, ना कारोबार है, ना और कुछ है, जीडीपी गिरती चली जा रही है। इनको चुनाव सिर्फ मुसलमान का खौफ दिखाकर, पाकिस्तान का नाम लेकर, मुसलमानों का डर दिखाकर, हिंदुओं को डराकर, इस तरह के एजेंडों पर चुनाव लड़ रहे हैं ये। और उसमें मैं समझता हूँ कि जो लोग इनका साथ दे रहे हैं वो भी इन्हीं की जैसी मानसिकता के लोग हों, चाहे वो मीडिया के लोग हों चाहे गैर मीडिया के लोग हों। मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ, दोबारा से इसकी जांच कीजिए और NIA और CBI जैसी तंजीमों को लगाया जाए इनकी जांच के लिए। कौन लोग हैं, किसने लिखा है, आप यकीन मानिए मैं दिल से कह रहा हूं कि निकलकर वही सामने आएगा जिसका शक मुझे है। मैं इसके अलावा और कुछ कहना नहीं चाहता। आपका समय 90 सेकंड समाप्त हुआ और आप नलिन कोहली जी आपको जवाब देंगे। नलिन कोहली जी, अगर केरला में NIA और CBI जैसी एजेंसी तहकीकात करें और कहें कि लेफ्ट या PFI जैसी एजेंसीज मारती हैं वर्कर्स को, तो ये कहेंगे NIA पॉलिटिकल एजेंडे पे चलती हैं। आज हाथरस के वॉल ऑफ हेट के लिए दे वांट एन इन्वेस्टिगेशन बाय NIA, कन्वीनियंट पॉलिटिक्स। नलिन कोहली पहले से बहुत काबिल है, उनको आप लाइन क्यों दे रही हैं बोलने के लिए? नहीं, मुझे नाफिका जी की मदद नहीं चाहिए, मैं खुद ही बोल दूंगा। धन्यवाद खार साहब। पहली बात तो यह है कि देख लीजिए, आपने खुद ही कह दिया, इनका बिलीफ है कि इट्स अ वेरी कॉन्वोल्यूटेड आर्ग्यूमेंट, कि इसके पीछे भाजपा होगी जो माँ की गाली लिखेगी हिंदुओं के खिलाफ, और अगर इसमें निकल जाएगा कोई मुसलमान है, खुदा ना खास्ता निकले, मैं तो कहता हूँ जो आदमी निकले, ना हिंदू हो ना मुसलमान हो, अधर्म कोई ना फॉलो करे, तो बच जाएंगे हम सब। तो फिर कहेंगे ये NIA ने गलत आदमी को पकड़ा। प्रॉब्लम क्या है कि essentially भारत एक सेक्युलर देश है, सेक्युलर इसलिए क्योंकि सब धर्म आराम से और हिंदू धर्म खास तौर से सबको अपनाता है। मैं कह रहा हूं, मैंने आपको टोका नहीं, हिंदू सबको अपनाता है और ये हजारों सालों की परंपरा है। अब हुआ क्या है इसमें आज के दिन, कि आज जो है एक छोटा सेगमेंट आ गया है जो मुस्लिम फियर पॉलिटिक्स पे काम करती है। तो कांग्रेस ने पहले से 30 साल करीब किया यूज कि हाँ, मुसलमान जो है उसको प्रोटेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि हिंदू जो है वो एक डेंजर है। 2,000-4,000 साल से तो हिंदू कभी डेंजर था नहीं, लेकिन राजनीति के लिए एक फियर साइकोसिस आया, इसे हम सूडो सेक्युलरिज्म के नाम से अटैक करते रहे। अब क्या हो गया है कि एक नया फिलअप हो गया है कि हिंदुस्तान में ऐसे लोग जो गलत करते हैं इनके ऊपर एक्शन नहीं होता है। ये नहीं को सब मिलकर कहेंगे कि कोई किसी की मां को गाली देकर, किसी धर्म को गाली लिखकर अगर दीवार पे लिखेंगे, हम सबको एक रूप से कहना पकड़ो उनको, अगर मुसलमान है या हिंदू है, ईसाई है, बुद्धिस्ट है, टांग दो साले को। क्यों नहीं? क्योंकि इसलिए नहीं बोलेंगे क्योंकि उसमें फिर ये आइडेंटिटी पॉलिटिक्स को खींच लेंगे। यही प्रॉब्लम आज के दिन है। हम लोग ये कह रहे हैं कि जो ऐसा कर रहा है वो गलत है, भारतीय नहीं। रूल्स ऑफ स्टैंड पॉइंट, योर 90 सेकंड्स आर अप। आई एम ओपनिंग अप द डिबेट। Devashish Jararia has been wanting to come in. Yes, Devashish Jararia. I was listening to Srikant Sharma and he make a charge on the BSP's ex MLA Yogesh Verma, and I would like to
remind him one thing, that today the National Commission for Scheduled Class has ordered to the DM and the SP of Meerut that do not lodge Rasuka against him. They have also said that do not shift him into another jail. They have also asked to file an answer within 3 days on 8 points. So, झूठ की एक सीमा होती है, झूठ बोल के चले गए, आरोप लगा के चले गए, और नेशनल कमीशन में जिनके भाजपा के ही कठेरिया जी उसके अध्यक्ष हैं, उनके सामने उन्होंने ये निर्णय दिया है. दूसरी चीज, यू आर सेइंग दैट देयर वाज अ एक्सोडस ऑफ हिंदूज फ्रॉम केराना. राइट नाउ इन मेरठ, इन शोभापुर, देयर इज एक्सोडस ऑफ दलित्स शोभापुर, फ्रॉम शोभापुर, बिकॉज आफ्टर दैट 2 अप्रैल क्लैश. Now, who will be answerable for all those things? Are Dalits not Hindu? I am just asking one question. You are not counting Dalits as Hindu? अगर दूसरी सरकार में, समाजवादी पार्टी की सरकार में केराना में हिंदू का पलायन हो रहा था, तो फिर ये किन लोगों का पलायन हो रहा है शोभापुर से, वहां जो दलित जा रहे हैं, ऊना में बीजेपी गवर्नमेंट इज देयर इन गुजरात. नलिन कोहली, 350 दलित्स. The question is for you. Are Dalits not Hindus? Respond to Devashish Jararia. पहली बात है, ये एक नई परिभाषा आजकल हो गई है कि यहां पर कहना है कि लिंगायत जो है उसको एक अलग धर्म कर दीजिए और उसको एक डिवीजन कर दीजिए. अब दलितों के ऊपर में एक नया चल रहा है. कब तक आप हिंदू धर्म को डिवाइड करते रहेंगे? छोड़ दीजिए ना हिंदू धर्म को अपने आप है. इसमें सारे जो है हिंदू धर्म तो इतना उदार है, सबको उसमें स्वीकारा है, इसको कितना विभाजित करने में लगे. अब आ जाते हैं, कमिंग टू योर क्वेश्चन, योर वर्क्स एंड योर वर्ड्स आर नॉट मैचिंग. जस्ट बिफोर, व्हेन आई लिसन टू मी, नाविका जी, डोंट आस्क अ पर्सन टू आस्क मी अ क्वेश्चन इफ ही डजंट वांट द आंसर. मोदी जी ने बोला, आई मीन, इफ दे लव देयर ओन वॉइस, लेट देम लिसन टू देयर ओन वॉइस. व्हाई आर दे आस्किंग मी टू आंसर समथिंग? आपके चिल्लाने से तथ्य बदल जाएंगे क्या? नहीं बताइए ना, प्रश्न क्या पूछ रहे हैं? भाषण देना है तो मंच पे जाइए. अरे मंच पे जाकर भाषण दीजिए साहब. अरे ठीक है, तो उनका अधिकार है किसी को अगर बदलना है अपना धर्म. आप बीच में खड़े होंगे क्या? आज हमारा संविधान कहता है नलिन कोहली अगर मुसलमान बनना चाहता है, जबरदस्त बनना चाहता है, क्रिश्चियन बनना चाहता है, तो आपको क्या पड़ेगा? वेरी वैलिड क्वेश्चन दैट इफ दलित्स आर माइग्रेटिंग फ्रॉम एनी प्लेस. लुक एट द आर्गुमेंट दैट इज बिल्डिंग. सुनना तो है नहीं और जवाब उल्टा अपना प्रश्न का कौन देना है? नलिन, this is a very valid question. If Dalits are migrating from any place, that is a serious matter. Or any government, whosoever may be, whether it is a BJP government, Congress government, and Congress, or left government, they must care of the Dalits because they are the most suppressed community in India, whether it is Gujarat or Uttar Pradesh. If you are not caring, then this is a disastrous. Second most important thing I want to say, because we should not be part of polemics. You know, BJP has mandate. BJP is growing as a all India party. It is a phenomenal growth of BJP north, east, south, everywhere. So parties which are anti-BJP, they are getting united without any principle. This is a ultra opportunism, but they are not garnering support. To get the support, they are trying to create a sentiment against the BJP. So to create the sentiment, let me come, just give it 30 seconds. Mm-hmm. To create sentiment against the BJP, they are trying to create a disharmony here and there. Sometimes Dalit versus Hindu, sometimes Muslim versus Hindu, and these writings on the wall is definitely a conspiracy to create a communal harmony and to defame the Jogi government, to defame Narendra Modi government, because they want to project that under Modi government there is a majoritarian rule from New Delhi to New York. The same kind of intellectuals, they have the collusion, and you just read New York Times, just read The Guardian, the same kind of narrative they are projecting, that this is a majoritarian government, they are feeding, they are harming the interest of the nation just for the sake of the votes. And I blame the left liberal intellectuals whom the Dinesh Vasne represent. They are the people who are legitimizing, who are legitimizing. They are not considering the law. They are not considering the mandate.
73% Dalits are landless. Who is responsible? 70 years of the government led by the Congress and mostly supported by the left parties. Let me get in Ilyas Sharafuddin. The wall of hate in Hathras. The wall of hate in Hathras, Mr. Sharafuddin. Is this a deliberate design to somehow create, provoke Hindus in the area and then blame the BJP if there is any, God forbid, any unrest in the area? Because that's exactly the narrative that you want to paint of the BJP, of the Yogi Adityanath government in Uttar Pradesh. Navika, ye masla kisi wajah se bhi shuru hua hoga, lekin agar isme jo responsible hai, चाहे गणेश हो, रमेश हो, अब्दुल्ला हो, डेविड हो, उसको सजा दी जानी चाहिए। और मैं कहना चाहता हूँ, मोदी, योगी, अमित शाह, गवर्नमेंट फेल हो चुकी है। एक जिन्ना के फोटो पर आ लगी था, जिन्ना फोटो, जिन्ना के फोटो पर आ लगी था, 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 जिन्ना के फोटो पर आ नलिन कोहली जी आज कम से कम पर्दा तो हट गया. एटलीस्ट द वेल. वन मिनट जेंटलमैन. आप इतिहास को गलत कर रहे हो. One minute, gentlemen, one at a time. Gentlemen, Nalin Kohli, today the whale is off. 1 minute, Rakesh Sinha. One line. You know, we should be united against a person who was responsible for the bloodbath, responsible for millions of people, displacement of millions of people, and direct action in Kolkata. 16th August, 1992. Nalin Kohli, what do you have to say to Mr. Dinesh Vashne, who says he will not say a word against Jinnah?
He says, if he says anything against Jinnah, he's worried about the Bhagat Singh statues in Pakistan. Is that hypocrisy? Is that hypocrisy? Murderer of Gandhiji cannot be forgotten. So history will remain history. History cannot be subjective. Fact is clock, a fact. Clock fact has stopped. Has to be asserted. Okay, allow. Fact clock has to be respected. Allow, gentlemen. I'll have to lower your faders. Mr. Nalin Kohli is not in the studio, so that doesn't mean he is not going to be allowed to speak. Mr. Nalin Kohli, respond. Thank you. Well, the first is the left has only one mechanism of working, is create a sort of an intellectual body based on falsehood and lies. And they have never had love for the motherland. Their love has always been for the fatherland. So their love is anything beyond the borders of India. So it should come as no surprise. Either it used to be the former teachers. Soviet Union, or it used to be Nalin China, Kohli, or it used to be, or it is now Jinnah. So why should British we be worried? British and therefore, Mr. as far as you can't speak over everybody. Why are you getting so agitated? Well, you know, so therefore, I must say, Mr. Vajpayee, of course, and this is the new intellectual face of the left, that be rude, talk over people, scream out there, love somebody outside the country. What happens in your country, it doesn't matter. So, you know, if a cow is slaughtered to hurt the Hindu sentiment, I will say it's terrible. Nobody should take a pig into a Muslim area and do the same. The same for a cow also into a Hindu area. But the left will build an agenda. No. This is secularism. So first they build a body of falsehood in the name of intellectual body. Then they speak of Bharat ke tukde kar do. So I have never understood their agenda. So in doing this negative agenda, they have landed up in one state, which is Kerala. The next place that they can end up is the sea of the Bay of Bengal or the Arabian Sea. They are welcome to go there. India is rejecting them. The world is rejecting them. They are stuck in their own body of falsehood. There was a bite. There is a bite of a resident. There is a bite of resident who kya bolta hai ke Yogi aur Modi ke paas koi kaam to hai nahi karne ke liye to diwaron pe likh di hai. It's not me. Us story mein wahan ka resident ye bol raha hai. Main bite phir se chala sakti hu. Don't forget it out of context. Let's listen in to the residents. Let's play the bite all over again. Since you've mentioned the bite, let's play it again. सुबह यानी आया था तो बताया था जहाँ दीवार लिखा होता गंदी गंदी बातें लिखी हुई थी और पाकिस्तान के लिखा था जिंदाबाद. तो सुबह फिर मैंने यानी कि फ़ोन किया था तो सब यानी कि फोर्स आई थी और मीडिया वाले अब दो आए थे ये सब हुआ था. सुबह उठ के देखा किया वाला फूटा हुआ मेला और सामने की दुकान पे भी ईंट पत्थर जैसे दुकान है चौथरा पे ईंट और गिट्टी और वाला फूटा मिला था. और मतलब ये लिखा भी गया ऊपर से तोड़ फोड़ भी. हाँ, कुछ सालों से हो रहा है. क्यों ये कोई शरारत है या कुछ मतलब वही है बलवा कराने के चक्कर में, क्योंकि मोदी योगी जी कुछ कर नहीं रहे. ये चाह रहे हैं कि गोधरा बने यहाँ पे यूपी में भी, और क्या है. दीज आर दी वर्ड्स ऑफ दी लोकल रेसिडेंट. अब वहां के लोकल रेसिडेंट बोल रहे हैं कि ये गोधरा बन जाए, ये चाहती है योगी और मोदी सरकार. अब बोलिए नलिन कोहली जी, जवाब दीजिए. आग लगाने में नंबर वन मिस्क्रिएंट्स चाहते हैं. वो ये नहीं कह रहा कि मोदी और योगी चाहते. दैट इज एग्जैक्टली द पॉइंट. एंड देयरफॉर आई डू अ रैपिड फायर राउंड विद देवाशीष जरारिया. देयरफॉर आई विल डू अ रैपिड फायर राउंड विद देवाशीष जरारिया. That's not what he's saying. Miscreants here. Let the viewers decide. I will play the soundbite again, but I want to do a rapid fire round with you, Devashish Jararia. Listen to my question. Yeah. I'm asking you a straightforward question. Do you think the graffiti on the walls at the Hathras wall is communal and is aimed at striking fear in one community, and this time that community is the Hindus? No, I don't think so. It's not targeted at the Hindus? It's not targeted. It's a conspiracy. Like the resident says, Kerala mein upchunav hai, Noorpur mein upchunav hai. So when beef lynchings happen, all political parties land up at the doorstep there. But when Hindus lynching and writing on a wall is not a same thing. Okay, so anybody who uses any profane words against Dalits, you have a problem with. But anybody who uses profane words against Hindus, you don't have a problem with that? I don't think so. Why people will write Pakistan Jindabad on walls in India? That too in UP. But it is written.
It's written. We can show you the wall. We can show you the wall. Written. That is why the residents are saying that. कुछ काम नहीं है, कुछ काम नहीं किया तो दंगे करवा लो. He said why people would write Pakistan Jindabad. You know when Aligarh Muslim University Students Union says no Jinnah portrait is our legacy. We will have this portrait. Rakesh Sinha ji, मेरा आपसे सवाल है. Rakesh Sinha ji, बहुत साल से छोटा सा क्वेश्चन. अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में वो पिक्चर कब से टंगी थी? नहीं नहीं, कितने साल हो गए? नहीं नहीं, देखिए आज क्यों गायब हो गए? नहीं, लोग बीच में कूद जाते हैं. मैं एक छोटी सी बात करना चाहता हूं. ये तो आप जाती कर रहे हैं राकेश सिन्हा जी. आप नहीं बोल पाते, थर्टी सेकंड अनइंटरप्टेड गिव मी. बकार साहब सेड दैट दिस इज अ कॉन्स्पिरेसी ऑफ द बीजेपी एंड आरएसएस. बकार साहब, was it a conspiracy in Kashmir also when Kashmir Pandit exhorted? Same thing was told that time when there was the threat was building in Kashmir. The people like you said that no, this is a conspiracy of the RSS BJP to create a polarization. Ultimately, Pandits of Kashmir had to leave Kashmir. Kindly don't create such situation. Okay, okay. Nobody else will speak except Mr. Aseem Bakar. Aseem Bakar साहब बोलेंगे. जी देखिए, गुजारिश कर दूं कि जैसे अभी तीन चार लोग बोल रहे थे, इनका वीडियो खुद इनको दिखा दीजिएगा तो समझ में नहीं आएगा क्या बोल रहे थे. सब बोलेंगे, मैं नहीं बोलूंगा. मैं यहां अपनी बात देश की लोगों तक पहुंचाने आया हूं. बीच में किसी के बोल नहीं रहा हूं. मैं उम्मीद करता हूं मेरे बीच में भी नहीं बोलेंगे. कश्मीरी पंडितों का सवाल राकेश जी ने कहा, सबसे पहले जवाब दे दूं. हमारे प्रेसिडेंट असद ओवैसी साहब ने इस गवर्नमेंट के बनने के बाद कई बार ये बात उठाई. लोकसभा में भी उन्होंने कहा कि कश्मीरी पंडितों को वापस कश्मीर में बसाइए. मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन भी यही डिमांड करती है कि अब आपकी सरकार है, दिल्ली में भी आप हैं, जम्मू में भी आप बैठे, कश्मीर में भी आप हैं, क्या प्रॉब्लम है आपको? आप तो बात करने को तैयार नहीं है. उन्होंने कई बार कहा लोकसभा में, ना कोई मिनिस्टर बोल रहा है, ना प्रधानमंत्री बोल रहे, ना गृह मंत्री बोल रहे. सुन लीजिए सर, आपको मौका देंगे, आपको मौका देंगे. आप इस्लामिक ताकतों की आलोचना नहीं करते हैं, आपको मौका देंगे. नहीं नहीं, आप इतना आसानी से बड़े यहाँ प्रवचन दे देते हैं. वहाँ वकार साहब, वहाँ जो इस्लामिक रेडिकल एलिमेंट्स हैं, दे कांट अलाउ, दे कांट अलाउ. हम उनके लाइफ को थ्रेट पे नहीं डाल सकते हैं. मैंने कहा ना, आपको पढ़े लिखे आदमी है, आपको ऐसी बात कर रहे हैं. बात तो करने दीजिए, बसा दीजिए. इतना आसान है क्या? इतना आसान है उनके लाइफ को डाल दे डेंजर में. सरकार होने से क्या डेंजर? आपने सिचुएशन क्या क्रिएट किया है? रेडिकल एलिमेंट्स को आप लेजिटिमाइज करते हैं, वो स्टोर्ड बेल्टर्स को सपोर्ट करते हैं, फिर कहेंगे आप जाके बसा दीजिए. अरे आर्मी को मारा जाता है, आप सपोर्ट करते हैं मारने वाले को? बुरहानबाजी के समर्थन में खड़े हो जाते हैं. जेएनयू का कन्हैया को नेशनल काउंसिल में ले गए. जो कन्हैया उस भारत के टुकड़े करने के गैन का शामिल था, सीपीआई कमिटमेंट टू नेशनल काउंसिल. दिस इज द कम्युनिस्ट पार्टी, दिस इज द रियल कैरेक्टर ऑफ दिस पीपल. मैं आपसे सवाल पूछूं कि आज न्यूज आर पर आप ये कह दें कि जो पाकिस्तान जिंदाबाद कहते हैं वो भारत के नहीं हो सकते, तो आज आप इस शो पर क्या कहेंगे कि जिन्ना हमारे आइकॉन नहीं हो सकते, भारत के आइकॉन नहीं हो सकते? पाकिस्तान मुर्दाबाद कहूंगा. सुन लीजिए. पाकिस्तान मुर्दाबाद कहूंगा. दूसरी बात एक जो कहने जा रहा हूं, अभी आपने कहा ये किसने लिखा, कर्नाटक का एक बार एक मामला आया, क्रिकेट मैच हो रहा था, क्रिकेट मैच में पाकिस्तान जीत गई. मैं अखबार की कटिंग दे दूंगा आपको. उसमें उस मैच के खत्म होने के बाद कुछ लड़के सड़कों पर निकले मोटरसाइकिलों से झंडे लेकर, आपके पास आई और पाकिस्तान जिंदाबाद को नारे लगाने लगे. लोगों में इश्तिहार फैल गया. जब वो लड़के मुस्लिम बस्ती में गए तो उसको पकड़ लिया और कोई मुसलमान
गांधी जिंदाबाद बोलो और बताते हैं यस आई फॉलो जो गलती की तिरंगा जला के सुन लीजिए माफी मांग के सुन लीजिए बोलो इस बात के लिए सुन लीजिए बोलो देयर वाज ए गंगाधर अधिकारी he was a top communist leader gangadhar adhikari resolution in 1940 legitimized the communist partisan movement pakistan movement it is known as gangadhar adhikari resolution but we are talking CBI about the supported war pakistan then now supporting jinnah they want another partition kindly don't do anything which will lead the division of the country you have tried your best to try and divert this entire debate tonight by saying that residents of Hathras are saying that what else can you expect from Modi and Yogi? Exactly. That's not what they said. They said miscreants are trying to blame Modi and Yogi. They are please trying play, to create. We will play the soundbite again because that's how politics is created on simple words of residents of the area. In Hathras, listening. सुबह यानी आया था तो बताया था जहाँ दीवार लिखा होता था गंदी गंदी बातें लिखी हुई थी और पाकिस्तान के लिखा था जिंदाबाद तो सुबह फिर मैंने यानी कि फ़ोन किया था तो सब यानी कि फोर्स आई थी और मीडिया वाले अब्दू आए थे ये सब हुआ था सुबह उठ के देखा किया वाला फूटा मेला और सामने की दुकान पर भी ईंट पत्थर पड़ रहे पत्थर जैसे दुकान है चौथरा पे ईंट और गिट्टी और बल्ला फूटा मिला था और मतलब ये लिखा भी गया ऊपर से तोड़फोड़ भी हाँ कुछ सालों से हो रहा है क्यों ये कोई शरारत है या कुछ मतलब वही है बलवा कराने के चक्कर में क्योंकि मोदी योगी जी कुछ कर नहीं रहे ये चाह रहे हैं कि गोधरा बने यहाँ पे यूपी में भी और क्या है क्या रिस्पॉन्ड करे इसको जो उनको सुनाई नहीं दे रहा है चार बार तो बाइट कर दिया है उसमें भी ढूंढ रहे हैं कि किसी तरह गलत हो उसको प्रूव कर दो स्पष्ट करे कि मोदी योगी के काम को रोकने के लिए लोग लगे हुए लेकिन ये सुनने को तैयार नहीं है कान में पता नहीं क्या डाल रखा है इन्होंने उर्दू में बलवा जानते हो ना किसे कहते हैं बलवा बलवे की डेरिवेशन क्या आप जानते हो ना बलवा वो गोधरा का शब्द ले रहा है तो किससे रेफरेंस ले रहा है देखिए ऐसा मुझे उर्दू नहीं आता लेकिन हिंदी में अगर आप कह दे तो मैं जरूर हिंदी में आपसे बात कर सकता हूँ अच्छी भाषा है उर्दू पर लेकिन मुझे अपने नसीब नहीं है कि मैं सीख पाया उर्दू को हिंदू अरे सब जानते हैं कौन से बाहर आके सीना
राकेश सिन्हा सब जानते हैं गोदरा में क्या हुआ, दो लीनियर ऑफ हिंदू जो डंगे से में भारत के पीतूर व्हाट आर आवर व्यूअर्स सेइंग आवर किल्ड कार सेवक 58 कार सेवक सोर किल्ड ही इज ब्लेमिंग देम बीजेपी नारसिस सब जानते हैं व्हाट आर व्यूअर्स सेइंग टुनाइट व्यूअर्स आर सेइंग राजेंद्र शर्मा जेंटलमैन राजेंद्र शर्मा टुनाइट इज सेइंग 100 बात की एक बात Modi ji has rattled every opposition party, playing dirtiest politics of the century to counter him. That's what's happening in Hathras. Also, Modi ji's good intentions versus evil opposition, the fight is now on for the elections of 2019. Vijay says that. Also, Agnel Pereira says from Goa, this anti-Hindu graffiti is disturbing. That's what our viewers feel tonight. The question I want to leave with our viewers tonight, is the wall of hate part of a diabolical trap to provoke a backlash and then pin the blame on the BJP and the NDA? That's the question you, the viewer, need to think about. Thanking all my panelists on the big debate on the wall of hate, thank you very much for joining me on this debate. Taking a short break, the News Hour at 10, up next with Anand Narasimhan. Stay tuned. We'll be right back.